गिरिडीह के गांवों में पेहरा से तारापुर सड़क के मरम्मती कार्य में भारी अनियमितता बरती जा रही है। ग्रामीण विकास विभाग की ओर से प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के तहत 9 करोड़ 82 लाख की लागत से आरईओ सड़क की मरम्मती हो रही है। इस सड़क मरम्मती में निम्न स्तर की छड़, बालू, सीमेंट और पत्थर का प्रयोग हो रहा है। इस मामले में जेई सुरेश पासवान ने कहा कि अवैध बालू और पत्थर संबंधित विभाग को देखना है, और जहां तक बात रही छड़ की, तो यह क्लियर नहीं है कि किस ब्रांड का छड़ प्रयोग किया जाना चाहिए। ध्यान दीजिएगा।